हाय दोस्तों, मैं डॉक्टर साबिर अंसारी। मैं आज आप लोगों को whooping कफ के बारे में बताऊंगा। ये बच्चों में अक्सर मिलती है ठंडे के मौसम में। तो ये whooping कफ जो है बच्चों में ही ज़्यादा देखा जाता है। सर्दी बुखार लगने के बाद जो है ये whooping में चला जाता है। सही तरीके से अगर ट्रीटमेंट ना मिले तो whooping कफ हो जाते हैं, जिसके चलते बच्चे बहुत ही परेशान रहते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं जो आप लोगों को बीमारी और उसका ट्रीटमेंट और उसका डोज बता रहा हूँ, ये जो है आप लोग, ये हमारा 20 साल का एक्सपीरियंस है। हमारे सीनियर से सीखे हुए जो भी नुस्खे मैं आप लोगों को बताता हूँ, ये आप एकदम 100%, 90 से 100% आप रखिए, रिजल्ट आपको मिलेगा। हमारे जो डॉक्टर अली मोहम्मद साहब है, सीनियर्स हमारे, बहुत ही अच्छे नुस्खे बताते हैं। तो उसी का सीखा हुआ जो मैं हासिल किया हूँ और पेशेंट को भी देता हूँ, तो रिजल्ट बहुत ही अच्छी आती है। तो ये सब नुस्खा जो है आपको बता रहा हूँ। तो देखिए, हर एक फिजिशियन के पास कुछ ना कुछ अच्छा नुस्खा 2, 1, 10, 12 रहता ही है होम्योपैथी में। ये अगर नुस्खा सब कोई बांटने लगे तो होम्योपैथी में एक भूचाल आ जाएगा। लेकिन कुछ कुछ लोग जो है इनको छुपा देते हैं, बताना नहीं चाहते हैं। मर गए तो अपना लेके ही चले गए, इस तरह से लोग करते हैं। सोचते हैं कि हमारा क्लिनिक नहीं चलेगा, इसलिए अपना नुस्खा जो है छुपा के रखते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों को जो बता रहा हूँ, ये नुस्खा छुपाने वाली नहीं है। मैं सोचता हूँ कि मैं जितना जानता हूँ वो आप लोगों को शेयर कर दूं, ताकि आप लोग भी इस मेडिसिन से फायदा उठाएं और होम्योपैथी का विस्तार हो। तो होम्योपैथी का विस्तार तभी होगा जब नुस्खा एक दूसरे को आप वापस में शेयर करेंगे, बांटेंगे। कोई अगर सीखना चाहता है तो उसको दिल से सिखाएं, तभी कोई बंदा जो है होम्योपैथी अच्छी तरीके से, अच्छे ढंग से ट्रीटमेंट कर सकता है। तो मैं छोटा छोटा नुस्खा, ज्यादा बड़ा बड़ा नहीं बताऊंगा। ये हमारे डॉक्टर अली साहब और हमारे तजुर्बे, हमारे जीएन मुखर्जी, गंगाधर मुखर्जी, एसपी महतो, शिबू प्रसाद महतो, इन लोगों से जो मैंने सीखा हूँ वो मैं आप लोगों को शेयर करता हूँ हर एक वीडियो में। सिर्फ इसी वीडियो में नहीं, मैंने अपना जितना भी वीडियो बनाया है सब जो है कारगर नुस्खा है। और ये 1-2 दिन का आजमाया हुआ नहीं है, यह वर्षों का आजमाया हुआ जो आप लोगों को मैं नुस्खा बता रहा हूँ है। आप लोग निश्चिंत होकर हमारे वीडियो को देखिए और नुस्खे पर जो है आप मेडिसिन अप्लाई करके पेशेंट को दीजिए। देखिए, इंशाल्लाह आपको 101% आपको रिजल्ट मिलेगी। और अगर रिजल्ट नहीं मिलती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपने जो बता रहा हूं तो आज whooping कफ के बारे में, ठीक है। तो ये बच्चों में ज्यादा अक्सर मिलती है दोस्तों। तो ये whooping कफ जो है कई बच्चों में आपको मिलती है। तो एकदम शॉर्टकट में मैं बताता हूँ, एकदम 2-4 लाइन में ही आपका जो है whooping कफ का बीमारी जो है आप जहन में रख लेंगे। तो इसका सबसे
पहला मेडिसिन जो है ट्यूबरकुलिनम 1 mg 1 डोज, ड्रोसेरा 1 mg 1 डोज और पार्टुसिन 200 1 डोज। ये जो है आप 2 घंटा बाद अप्लाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आपको जो है बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। इसके साथ और भी कुछ लक्षण है, जैसे मान लीजिए खांसी है, साथ में वो बोमी कर देता है, वोमिटिंग होता है, कफ विद वोमिटिंग। तो यहाँ पर जो है मिन्थापिप जो है बहुत ही अच्छा काम करती है, ड्रोसेरा, इपिकाक और एंटीमटाट, ये सबको थोड़ा थोड़ा लक्षण आप मिला के देंगे तो बहुत ही आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जैसे एंटीमटाट में आप जानते ही हैं कि टंग उसका जो है, एंटीमटाट का जो कांसी है वो घड़ घड़ टाइप का होता है, सांस लेने में उसको दिक्कत होती है। इपिकाक जो है आपका क्लीन टंग मिलती है। और ड्रोसेरा का तो आप जानते ही है कि हुपिंग कफ में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। लेकिन ये जो है एक ही डोज देना, ज्यादा नहीं देना है। ड्रोसेरा का एक ही डोज, ट्यूबरकुलिनम का 1 डोज और पार्टुसिन का 1 डोज। ठीक है दोस्तों, इसके बाद जो मैं बता रहा था, बोलते बोलते भी खांसी हो जाती है किसी किसी को। हुपिंग कफ में जो है बोलने नहीं देता है। कुछ अगर बोलना शुरू किया तो उसको खांसी होना शुरू हो जाएगा। अगर चुपचाप रहे तो वो ठीक खांसी नहीं होगी। तो इस हालत में जो है आप ब्रानिया और फास्फोरस बहुत ही अच्छा काम करते हैं। ब्रानिया जो है सुबह शाम दीजिएगा और फास्फोरस जो है 200 की 1 डोज दोपहर को दीजिएगा। 2 से 3 दिन दीजिए, आराम से वो ठीक हो जाएगा। ये मेडिसिन जो है आप टीचर लोग जो है बहुत ज्यादा वो लोग बोलते हैं, भाषण देते हैं, या तो पॉलिटिशियन वगैरह जो है बहुत ज्यादा भाषण देते हैं। तो ये सब के लिए भी आप ड्रोसेरा और ओरम ट्रिफाइलम, कोका, अर्जेंटामेट, सेलेनियम, डिप्थेरिनम, ये सब मेडिसिन जो है आती है। बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। आप आजमा के देखिए। मैंने जो आपको हुपिंग कफ का जो चैप्टर बताया है, फिर से मैं आप लोगों को एक बार फिर याद दिला देता हूँ। मैंने बहुत कुछ बोला वीडियो में, लेकिन आप लोगों का जहन शायद उतर जाए। तो हुपिंग कफ जो है आपको ट्यूबरकुलिनम 1 डोज 1 mg और ड्रोसेरा 1 mg 1 डोज और पार्टुसिन 200 1 डोज, बस यही आपका काफी है। और अगर रिजल्ट थोड़ा सा डिस्टर्ब होती है तो साथ में आप या इसको याद रख लीजिएगा, या कोरोलियम है, कोरोलियम रूब्रम है, हिपरसल्फ है, आर्निका है, बेलेडोना, ये सब भी है मेडिसिन। इसको भी थोड़ा सा जहन में रखिएगा। लेकिन मैंने जो आपको 3 मेडिसिन आपको बताया, 2-2 घंटे के बाद या 1-1 घंटे के बाद 1-1 डोज आप देंगे, बस आपको रिजल्ट इंशाल्लाह अगले दिन से ही मिलना शुरू हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, रखता हूँ। हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत ही शुक्रिया। थैंक यू।